नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे जिसका नाम है योर टेक्नो फ्रेंड। और उम्मीद है आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, और अगर नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आता हूँ यहाँ पे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस। और ख़ासकर आप सब लोग मेरी एक फैमिली की तरह बन चुके हो अब, और आपके लिए आज एक और वीडियो मैं लेके आया हूँ एक नई अपडेट के साथ मोनेटाइजेशन के ऊपर। तो मोनेटाइजेशन का बहुत ही रौड़ा चल रहा है आजकल, जैसे कि आप लोगों को पता है बहुत से चैनल्स जो हैं वो मोनेटाइज हो चुके हैं, और बहुत से चैनल्स अभी पेंडिंग हैं, लेकिन बचे हैं अब सिर्फ कुछ ही दिन जून ख़त्म होने में। तो क्या चैनल्स मोनेटाइज होंगे या नहीं, इसके ऊपर एक जो है वो एक अपडेट आई है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन वो कोई रिटर्न में नहीं है, वो एक यूट्यूब के किसी कर्मचारी का वीडियो है जो कि मैं आपको बताऊँगा अभी। आप देखिए, मैं आपको वो लाइव दिखा रहा हूँ, और सब्सक्राइब कर लो पहले यार। नहीं भाई, तू देख रहा है, तूने किया नहीं अभी, कर ले। हाँ, और बेल आइकन साइड वाला वो बेल भी दबा ले। थैंक यू, दबा लो यार। कमेंट ज़रूर करना वीडियो कैसी लगी। तो चलिए चलते हैं वीडियो के ऊपर कि क्या बोल रहे हैं साहब हमारे। With YPP application delays, a lot of folks have been very anxiously waiting for admission into the program. They meet the minimum watch hour and subscriber levels, and it's been months, and understandably they're frustrated. They want to know what's going on. So we previously said that we're going to try to get through most of those applications by the end of June, and I just want to give you the latest update. As a reminder, last December we committed to doing more to protect the creator community from abuse. One of the ways that we're going to do that is having more stringent reviews of channels before they enter the YouTube Partner Program. Even if they meet the minimum hours and subscribers, we want to make sure that the videos that they want to monetize are appropriate for advertisers, and to avoid any issues where videos that get monetized inappropriately hurt the rest of the creator community. I know you're probably thinking, okay, that's great, but you know, time's up. How long is it going to take to review these things? So by the end of June, if a channel had been waiting 30 days or more, they will be reviewed by the team. We did expand and train that team, so they're getting through the backlog. There's going to be three potential outcomes. One is you could be approved, great. You could be rejected, or you could have a second review. So most channels will fall into category one or two. They'll be approved or rejected on the first review. Some will require more data and more time to research. And so I just wanted to let you know that on track for end of June, first review for everybody waiting 30 days or more. Some may be in this third category where we need to do a little bit more reproved or rejected on the first review. Some will require more data and more time to research. And so I just wanted to let you know that on track for end of June, first review for everybody waiting 30 days or more. Some may be in this third category where we need to do a little bit more research. तो आपने वीडियो पूरा सुन लिया होगा, लेकिन एक और काम करते हैं, ये वाली लाइन एक बार फिर से सुनते हैं, जरा ध्यान से सुनना इसको। There's going to be three potential outcomes. One is you could be approved, great. You could be rejected, or you could have a second review. तो वीडियो आपने ध्यान से देख लिया, और भाई साहब कहते हैं कि जून तक कुछ ऐसा होगा कि या तो आप अप्रूव होंगे या फिर आप रिजेक्ट हो जाएंगे, और बचे तीसरे जो बीच वाले हैं, ना उनका अप्रूव होगा ना उनका रिजेक्ट होगा, तो क्या होगा, सेकंड रिव्यू उनका होगा जो कि अगले 30 दिनों में होगा, मतलब जुलाई तक। तो बहुत सी वीडियो आ रही हैं कि मोनेटाइजेशन जो है वो डिले हो चुका है, मोनेटाइजेशन जुलाई में अब होगा, जून में नहीं होगा। तो इन चीज़ों पर गौर मत करिए, ये सिर्फ इन्होंने खुद, आपने सुना अभी, इन्होंने कहा कि मोनेटाइज होगा, अप्रूव भी होगा और रिजेक्ट होगा, बट जिनका सेकंड रिव्यू होगा, जिनके चैनल्स में कोई प्रॉब्लम है, कोई स्ट्राइक है या कोई मतलब डाउट्स हैं, सिर्फ वो ही चैनल जो हैं वो अगले 30 दिनों में दूसरी बार रिव्यू होंगे। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने चैनल को बिल्कुल मेंटेन करके रखिए,
और इन चीज़ों को पॉजिटिव लें, क्योंकि अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, तो उम्मीद है जून के अंदर ही मोनेटाइजेशन होगा। और कोई गड़बड़ होगी अगर चैनल में, तो अगले 30 दिनों के लिए सेकंड रिव्यू में आपका चैनल जाएगा। तो उम्मीद है मेरी इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं कि जुलाई में चला गया, जुलाई में होगा, जुलाई में होगा, जून में नहीं होगा, ये होगा वो। और तो ज़्यादा ध्यान मत दें, मैंने आपको लाइव प्रूफ कर दिखा दिया सुना के, बढ़िया रिपीट करके, कि अप्रूव होगा और रिजेक्शन, आपको मेल आएगी या तो अप्रूव की या तो आपको मेल आएगी रिजेक्ट होने की, आपको दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा अगर आप रिजेक्ट होते हैं। और अगर सेकंड रिव्यू में आपका जाता है तो ना आपका अप्रूव होगा ना रिजेक्ट होगा, अपने आप अगले 30 दिनों में फिर से दोबारा रिव्यू होगा, जो कि जुलाई में होगा आखिर तक। ठीक है, तो नेगेटिव मत लो यार, कॉन्फिडेंस में रहो, और ऐसी ही नई नई अपडेट्स बिल्कुल इजीली आपको बताता रहता हूँ। तो चैनल अपने अगर यार, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया यार, मैं बहुत नाराज़ हूँ यार, कर दो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बस सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर दबाना। वीडियो आपको देखकर कैसा लगा लाइक कमेंट ज़रूर करना यार, लाइक नहीं मिल रहे यार, ना कोई लाइक करता है ना कोई कमेंट करता है, प्लीज़ यार देख लो।